Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. तो मोदी जी का भी स्टाइल अलग है। नोटबंदी हुई थी। अच्छा, नोटबंदी का समर्थन किस किस ने किया था? एक बार हाथ ऊपर उठाओ तो मुझे पता चलेगा। ठीक है, जिन्होंने किया उनका तो ठीक है भाई साहब, जिन्होंने समर्थन नहीं किया आपने क्या उखाड़ लिया? वो तो हुई ना होके रही। अच्छा, मोदी जी ने कहा था जिनके पास काला धन है वो काला धन जमा कराइए। अब काले धन का नाम लिया, मेरी मम्मी के पास नहीं है काला धन, मेरे को पकड़ के बैंक में लेगी, बोली जमा करो। बैंक वाला भी बोला मैडम जमा तो कर लेंगे, वापस कुछ नहीं मिलेगा इसमें से। जब नोटबंदी हुई थी, अच्छा नोटबंदी का सिस्टम एक अलग, मेरे को तो बैंक वाले ने लिया नहीं, उसका चक्कर भी अलग था, कारण भी अलग था, पतला शरीर। हमारे घर वाले क्या, अपने राजस्थान में एक सिस्टम है कि 500-1000 रुपए कोई कमा लेना तो उसकी शादी कर देते। मैंने 1500 रुपए कमाए, 1500 की लड़की देखने गए, बोले 3000 में मामला सलटा देंगे। रिश्ता देखने वाले आए, मेरे को देखा, खाना वाना खाया, जाने लगे। पापा ने पूछा भी लड़का पसंद आया? लड़की वालों ने कहा पसंद नहीं आया। पापा बोले पसंद तो हमें भी नहीं है, हम कहां निकालें? तो कुल मिला के फिर निकालने का मतलब यहां पे मैं आ गया। और अच्छा भाई साहब बैठ जाओ उधर, मोदी जी के नाम पे कहीं खड़े हो जाते हैं। मोदी जी गाने बहुत सुनते हैं। मेरे को एक दिन सपना आया, मोदी जी ने गाना सुना। भाइयों बहनों, मैंने गाना सुना, बीड़ी पी के नुक्कड़ पे वेट तेरा किया रे, खाली पीली 18 कप चाय भी तो पिया रे। भाइयों बहनों, मेरे दिल में पीड़ा हुई। ये 18 कप चाय पीने वाले तब कहां थे जब हम चाय बेचा करते थे। मैंने एक और गाना सुना, इंजन की सीटी में मारो बम डोले, इंजन की सीटी में मारो बम डोले। भाइयों बहनों, मैं इनसे जरा जवाब चाहता हूं, क्या हमने इंजन की सीटी इसलिए बनाई है क्या इनको बम डुलाने के लिए इंजन की सीटी ही चाहिए क्या? भाइयों बहनों, इसका इलाज हमने किया, तब जाकर के किसी ने कहा डीजे वाले बाबू मेरा गाना चला दे। हमने एक और गाना सुना, लगे 440 वोल्ट छूने से तेरे। भाइयों बहनों, कितनी खुशी की बात है, अगर किसी के छूने से 440 वोल्ट की बिजली उत्पन्न होती है तो इसमें घाटा है क्या? हम इसी प्रकार से बिजली उत्पन्न करेंगे और जैसे हमने कैशलेस कंट्री का सपना देखा है, हम वायरलेस कंट्री भी बना देंगे। समझ में आए हो तो तालियां बजा देना। थैंक यू। नहीं, ये इसका भी मैंने कारण खोज के निकाला। मैंने कहा यार तालियां बजाते क्यों नहीं है? फिर मुझे पता चला कि यार सबके हाथ में फोन है, बजाए कैसे? तो फोन की रिकॉर्डिंग भी सब कर रहे हैं, तालियां भी चाहिए। अच्छा, एक कैशलेस का चल रहा है सिस्टम, तो विपक्ष वालों ने कहा देखिए आपने कहा था कि देश कैशलेस होगा, लेकिन कैशलेस कहां हुआ? आपकी पार्टी का क्या योगदान है? मोदी जी बोले शहजादे जी, आप हमारी पार्टी के वरिष्ठ नेता आडवाणी जी को देखिए, क्या वो केसलेस नहीं है क्या? आप अरुण जेटली जी को देखिए, आप राजनाथ सिंह जी को देखिए, क्या वो केसलेस नहीं है क्या? भाइयों बहनों, हमने तो उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री भी केसलेस चुना है। तो बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू। Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.